हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। मैं हाजिर हूँ फिर से एक बार नई वीडियो के साथ। दोस्तों, आज मैं बताने वाला हूँ कि अगर आप बकरी पालन करते हैं या बकरी पालने का शौक़ रखते हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही ख़ास है और आपको ये वीडियो देखना भी चाहिए, क्योंकि आज मैं बताने वाला हूँ कुछ देसी इलाज जो सर्दी ज़ुकाम से रिलेटेड है। तो वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले बता दें कि अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारा वीडियो आपको मिल सके सबसे पहले। आप हमें इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे ये जो बकरियों में सर्दी ज़ुकाम की समस्या आती है तो इसके कई कारण होते हैं। एक तो नॉर्मल होता है, किसी को सर्दी ज़ुकाम हो गया, अगर उसे हम ट्रीटमेंट करते हैं, उसका इलाज करते हैं तो वो ठीक हो जाती है। लेकिन एक होता है जो वायरल बीमारियों का कारण होता है, यानी जैसे पीपीआर है, एफएमडी है या और भी कई बीमारियां हैं। जो वायरल बीमारी का पहला लक्षण होता है ये नाक से पानी आना, आँख से पानी आना। तो हम जो आज इलाज बताने वाले हैं ये नॉर्मल सर्दी ज़ुकाम के लिए है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। अगर कोई वायरल आपको बीमारी का लक्षण दिख रहा है तो आप फ़ौरन डॉक्टर का मदद लें और ट्रीटमेंट कराएं। तो दोस्तों, आज जो हम इलाज करने वाले हैं बकरियों का सर्दी ज़ुकाम का, उसके लिए हम सबसे पहले लेंगे हल्दी पाउडर 20 ग्राम। उसके बाद हम लेंगे काली मिर्च लगभग 4 से 5 पीस, छोटा दाना जो होता है काली मिर्च का। उसके बाद हम लेंगे लहसुन लगभग 4 कली लहसुन का। उसके बाद हम लेंगे अदरक का एक छोटा सा टुकड़ा, लगभग 6-7 ग्राम, 10 ग्राम भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इन सभी चीज़ों को हम बारीक कर लेंगे अच्छे से। बिल्कुल बारीक करने के बाद हम थोड़ा सा गुड़ लेंगे और उसमें हम इन सभी चीज़ों को डाल के और बॉयल कर देंगे। गुड़ को पानी में और पानी में इन सभी चीज़ों को डाल के अच्छे से पका देंगे। और हमारा बकरा है या बकरी है तो हम उसे ये पिला देंगे। उसके बाद हम आगे आते हैं। ये तो हो गया खिलाने वाला चीज़। सर्दी खांसी के कारण कई बार बकरों का नाक जाम हो जाता है, बिल्कुल उन्हें सांस लेने में तकलीफ़ होती है। तो दोस्तों, हम आपको बता दें कि इसका भी इलाज एक आसान है। उसके लिए आपको लेना है विक्स का जो डब्बा आता है, विक्स जो हम अपने सर दर्द वगैरह में इस्तेमाल करते हैं, वो विक्स लेना है। और एक बर्तन में पानी को गर्म करना है बिल्कुल, जिससे भाप निकले, यानी पूरा हीट करना है पानी को। और उसमें हम ये जो विक्स है उसे लेंगे, 1 चम्मच पानी में डाल देंगे। और बकरा है या बकरी है जो भी है उसका नाक जाम है तो विक्स को पानी में डाल के, गर्म पानी में, बिल्कुल खौलता हुआ पानी में, और इसका जो भाप निकलेगा वो हम अपने बकरी को देंगे ताकि वो सांस ले। तो इसका जो भाप जा रहा है वो उसका नाक जो जाम है वो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों, ये था आज का हमारा देसी इलाज बकरियों के सर्दी ज़ुकाम का। आज का ये हमारा वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। फिर मिलते हैं हम एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।